चला कैसे रहता है, टूट गया? तू आगे था? तो आगे था, ये आया पीछे का भैंक देना मारी। मैंने कहा ये क्या हो भाई फाइनली दमदमा लेक पहुंच गए हैं। हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है नए ब्लॉग में। आज फिर संडे राइड कर रहे हैं हम लोग। आज हम जा रहे हैं दमदमा लेक। आज हम लोग राइडर भी अलग हैं, बहुत सारे बंदे हमें नए भी जा रहे हैं, हमारे संग ज्वाइन हो रहे हैं राइडिंग के लिए। और दमदमा लेक देखते हैं कैसी जगह है कैसी नहीं है। बाकी आगे चलते हैं, बाकी लोग मेरा आगे वेट कर रहे हैं, आगे जाके मिलते हैं आप लोगों से। संडे राइड के लिए आज पहली बार बुल्लू जा रही है। आज देखते हैं बुल्लू का कैसा परफॉर्मेंस रहेगा, क्योंकि इसकी पहली राइड है संडे राइड। और भाई कैमरे का एंगल बताना, बहुत कंप्लेंट आ रही थी कैमरे के एंगल की वजह से। अब जाके मैंने थोड़ा वाइड एंगल करा है। अगर आपको अच्छा लगे तो बताना कि वाइड एंगल अच्छा है, अगर इससे थोड़ा शॉर्ट करना है तो वो भी बता देना, वो भी हो जाएगा। भाई कोई चिंता नहीं है, कैमरा एंगल अब ठीक है ना। तो दोस्तों बता देना कमेंट बॉक्स में कि हाँ भाई अब कैमरा एंगल सही है, सब बढ़िया लग रहा है वीडियो में। और भाई ऐसा है, जयपुर सीरीज़ मेरे को अच्छा लगता है कि आपको अच्छा लगा होगा, मुझे लगता है। आप ज़रूर, जिसने नहीं देखी है भाई जाके ज़रूर देखना। हमारी जयपुर सीरीज़ है। अभी पिछली राइड हमने जयपुर की करी थी, बहुत इंटरटेनिंग जगह थी, इंटरटेनिंग हुआ था हम लोगों के संग। एक हादसा भी हुआ था, हमारे एक दोस्त का एक्सीडेंट हुआ था, वो इस राइड पे नहीं आ रहा है। इतना हैवी एक्सीडेंट नहीं हुआ था इसलिए नहीं आ रहा, वो कहीं पर है इसलिए नहीं आ रहा है वो। और बाकी आज देखते हैं आज क्या क्या होता है, हम लोगों के संग क्या क्या करेंगे आज। बाकी राइडर आगे पीछे चल ही रहे हैं, देखो। बाकी वेट कर रहे हैं यार हमारा, जहाँ हम संडे राइड पे सब लोग एक जगह मिलते हैं, आधे लड़के हमारा वहीं वेट कर रहे हैं। चलो बाकी अब उन्हीं के पास पहुँचते हैं फटाफट। वो लाल पीले हो रहे, गुस्से से फ़ोन पे फ़ोन मिला रहे हैं, पर हम लोग लेट हो रहे हैं भाई। जल्दीबाजी के चक्कर में तेल तो डलाना ही भूल गए। अब तेल डलाने के लिए आए हैं, इसके बाद आगे जाएंगे यार। जल्दीबाजी में यही होता है यार, लेट हो जाते हैं संडे राइड के लिए। भाई बाइकें दिखाता हूँ, जिस पेट्रोल पंप पे हम आए हैं बाइकें चेक करना। BMW हायाबुसा, यही BMW है भाई। निंजा BMW भाई कितनी प्यारी लग रही है यार। ये अपना ग्रुप भाई, चेक कर सकते हैं अपना ग्रुप। ये देखिए, गोलू, सुनील भाई, अनिल भाई, मानशु, बंदा अपना। ओ भाई फिर दोबारा BMW से सामना। आज अपनी नहीं लाए तो भाई ये दिखेगी भूसा। एक नंबर भाई, एक नंबर। भाई का पूरा ग्रुप है लग रहा है, और भी आ रहे हैं। भाई ड्रीम बाइक, ये टूरिंग बाइक भाई। इंजन कितना बड़ा है भाई इसका। भाई साउंड के पैसे हैं। आवाज सुन सकते हैं। 6:30 बजे का टाइम दिया था, 7 साढ़े 7 होने वाले हैं। और ये अब आ रहा है। किसे बोलते हैं लेट? लेट किसे बोलते हैं? लेट हमको बोलते हैं, हमको लेट। तो फिर 6:30 बजे का टाइम था, कितने बज रहे? यही है ना? देख सकते हैं अभी पहुंच रहे हैं लोग। ये बाइक अब देख रहे हैं, UK07 ने अपने फादर को दी है, ये वाली बाइक जो सामने खड़ी है। भाई ये नज़ारे छोड़ के जाने का मन तो नहीं कर रहा, पर अपनी जगह पे भी जाना है जहाँ घूमने जा रहे हैं। चलो चलते हैं आगे। भाई जितनी बार यहाँ आओ, जितनी बाइकें देखो उतना कम है यार भाई साहब। भाई टायर कितना चौड़ा लगा रखा है, हाथ बराबर लगा रखा है सूरज। 190 लगा रखा। सही लग रहा है। कितना इंची है? 190 है भाई साहब, पूरा एक हाथ है।
और पत्थर मेरे पे सूरज इतने इतने से पत्थर फेंक रहा है ये। मैं भाई इनके पीछे चलाने से डर रहा हूँ, पत्थर फेंक रही है। हाँ पीछे का वो भी हटा रखा है सपोर्टर का, इसलिए पत्थर फेंक रहे हैं बहुत ज्यादा। BMW से भी चौड़ा टायर कर रखा है इसका तो ना। भाई जहाँ हम जा रहे हैं वहाँ ठंड ज्यादा है, देखो कोहरा पूरे रास्ते में, कहाँ ही कोहरा नहीं मिला, यहाँ मिल रहा है। ठंड लग रही है ना भाई, बहुत ठंड है यहाँ तो, पूरा कोहरा ही है भाई आसपास, पूरे रास्ते कहीं नहीं मिला यार। देखते आगे कैसा रहेगा ठंड में। ओ भाई रोड वो टूटा पड़ा है तो पूरा। यह है जगह भाई खड़ी करने के लिए बाइक, इस जगह की बात कर रहे थे भाई। फाइनली भाई दमदमा लेक आ गए हैं, ऐसा कुछ व्यू है दमदमा लेक का, ये देखिए। आसपास कुछ नहीं भाई, ये झूला है यहाँ पे। थोड़ी देर बाद भाई ये झूले वूले और यहाँ पे जिप लाइन भी है, ये जिप लाइन जा रही है देखो, ये सब चालू हो जाएगी। ऊँट ऊँट वगैरह आता है, बोटिंग वगैरह। ये नदी 8 किलोमीटर आगे तक है भाई वगैरह बता रहे हैं यहाँ के लोकल। बाकी अब थोड़ी देर बाद सब स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पे। हम थोड़ा जल्दी आ गए। मछली पकड़ने जा रहे हो? वो पकड़ रहे हैं ना उधर, चल पकड़ो पकड़ो। बाकी टीम नीचे है भाई। ओ बेटे बस भाई धुआं ही धुआं कर दिया तुमने, चारों तरफ धुआं ही धुआं। भाई कहाँ तक फेंक रही है मिट्टी। चलो भाई यहाँ पे कुछ खास तो देखने को मिला नहीं, अब चलते हैं यहाँ से आगे को, कुछ खा पी ले भाई। दमदमा लेक के बगल में भाई खाने पीने की जगह है, अब यहीं रुक के थोड़ा बहुत खाएंगे पियेंगे, फिर दोबारा रिटर्न के लिए चलेंगे। बाकी राइडर हमारे यहीं थे, मैं थोड़ा नीचे की तरफ वीडियो वगैरह बनाने चला गया था। अब चलते अंदर कुछ खा पी ले। ये भी बोटिंग वगैरह भी स्टार्ट हो गई अब तो। अब आके देखते क्या क्या देखने लायक। यहाँ पे गेम में वगैरह भी भाई अब लग गया टेंट वेंट सा। ज़्यादा जल्दी आने का कोई फ़ायदा नहीं है यहाँ पे, ज़्यादा जल्दी कुछ नहीं होता। अगर आप इंजॉय वगैरह करने आ रहे हो पूरे दिन के लिए तो आप दोपहर के टाइम ही आना, और सैटरडे संडे आना भाई, सैटरडे संडे एक्टिविटी होती है यहाँ पे सारी। भाई पूरा एंजॉय करता हुआ। चलो भाई अब घर के लिए निकले यहाँ से। इसके सिवा यहाँ भाई कुछ ज़्यादा खास नहीं है देखने लायक। ध्यान से चल भाई गोलू। अरे डंडी अटक गई, डंडी रोको रोको। चलो वे लकड़ी क्यों पड़ी हो झाड़ में, आ जाओ घुस जाओ मेरी बाइक में। यार ओ बेटे निकल गए बंदे। क्या आपस में रेस कर ही रहे थे, वो ओड कर रहे थे इसलिए तो वो गलत चले गए। अभी आगे जाके उन्हें पता चलेगा हम खो गए दोनों, फोन करेंगे टेंशन मत ले।
वो दोनों आपस में बहस कर रहे थे हल्की फुल्की रेस करके, अब वो दोनों अलग हो गए। अब आगे जाके मिलेंगे, कॉल करेंगे जब जाके। A few moments later. कार टूट गया भाई, दूसरी R15 इससे टकरा गई, पूरी दरार आ गई। ये दरार आ गई ना। चला कैसे रहता जो टूट गया? तू आगे था? तो आगे था, ये आया पीछे का फेंक देना मारी। मैंने कहा ये क्या हो गया बहन? अबे यार ठीक है, चल गिरे विरे तो नहीं ना? अरे भाई गिरा तो नहीं ना? मैं धीरे ही चला रहा था, वो गांव का रोड है वो, हाँ। कुछ भी निकल जाता है। अब ये भाई आगे पीछे हो गया। मैंने कहा बहन चोद, मैं एक पल खोज कर मैं बोलूँ आप आगे चलो, पर मैंने बोली नहीं। मैंने कहा ठीक है पीछे चलना, कोई बात नहीं। अब इन्होंने क्या करी, कैसे ब्रेक लगाया ना, मैंने ब्रेक मारी, इन्होंने मेरे पीछे आके मारी भैग। कोई नहीं यार, ठीक हो जाएगा, टेंशन नहीं। अबे तो पूरे बदलेगा। नहीं ये तो छोड़, ये बस लाइट लगवा लियो, बाकी तो ये तो ऐसे ही रहेगा, कोई नहीं। इसका क्या टूटा? इसमें ठीक है, इसमें कुछ नहीं हुआ। भाई जो गोलू की बाइक लगी थी अब हैंड टू हैंड लगवा रहे हैं। देखो बंदा इतना रो रहा था, आखिरकार करोल बाग आना ही पड़ा। शकल देखो अब खुश है। ये देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। बेटे खुशी के नज़ारे, खुशी के नज़ारे आज कल लग रहा है, अब खुश है बंदा। ये देखो, ये लो अब लग जाएगा, टेंशन मत लो। इसके लिए बहुत घूमे हम लोग, इसके लिए बहुत घूमे भाई, आज करोल बाग में फाइनली मिल गया। भाई फाइनली घर आ गए भाई। आज का दिन कैसा था अनिल भाई बताओ? आज का दिन बहुत अच्छा था, स्पेशली हमारे गोलू भाई के लिए। यार वो बच गए भाई, उसकी बाइक के चक्कर में आप शाम हो गई, हमारी संडे राइड पूरी शाम राइड बन गई। अब फाइनली घर पहुंचे, उसकी बाइक भी रिपेयर हो गई है, आपने देखा होगा वीडियो में। और भाई अगर जिसको भाई संडे वनडे राइड करनी है, मेरे इंस्टाग्राम पे मैसेज वगैरह कर देना, डिटेल वगैरह वहीं मिल जाएगी। और बाकी मिलते हैं भाई अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय।